आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह घर में कम पैसों में अपनी ट्रिमर को खुद ही ठीक कर सकते हैं। ये ट्रिमर आप देख सकते हैं, ये बाल नहीं काट रहा है और साथ में हमारे जो बाल होते हैं उनको पकड़ कर खींच देता है। एक तरह से कह सकते हैं ये बालों को पकड़ रहा है। तो हम इसका जो स्क्रू लगे हुए हैं पीछे, ब्लेड को खोल लेंगे। स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इस ब्लेड को खोल लेंगे। इसमें 2 ब्लेड होते हैं, ये देखिए, एक नीचे, एक अपर और एक लोअर, एक नीचे वाला और एक ऊपर वाला। तो इसको हम रेतमाल या सैंड पेपर या जीरो पेपर, ये मार्केट में आपको मिल जाएगा, ये 5 से 10 रुपये में आपको मिल जाएगा। इसका नंबर मैं P0600 सैंड पेपर नंबर है। आप इसको हल्के तरीके से रफ करें और पॉलिश करें जैसे ऐसे। और ये आपको करने के लिए किसी मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। बड़े आराम से ये आप अनस्किल्ड वाले लोग भी इसे आराम से कर सकते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल बराबर, बिना किसी गैप के, बिना किसी जगह के आराम से दोनों चिपक जानी चाहिए ब्लेड्स। तो अब हम इसको अपनी मशीन में लगा लेते हैं। इसके 2 स्क्रू जो है उनको स्क्रू ड्राइवर की सहायता से हम टाइट कर देंगे। ये क्लॉकवाइज टाइट होते हैं और एंटी क्लॉकवाइज खुलते हैं, मतलब घड़ी की दिशा में बंद होते हैं और घड़ी की उल्टी दिशा में खुलते हैं। अब हमें इस सैंड पेपर को हल्का सा लूज छोड़ना है और इसमें बीच में लगा देना। अब फिर इन नटों को थोड़ा सा टाइट कर देना। इसके बाद हमें ये ट्रिमर ऑन कर देना है। इसके बाद हमें ये ट्रिमर ऑन कर देना है केवल 5 मिनट। 5 मिनट के लिए आप इस ट्रिमर को ऑन छोड़ के और इस तरह रफ करना चाहें तो ये कर सकते हैं। अगर आप ऑन भी छोड़ देंगे 5 मिनट के लिए तो भी आपकी ब्लेड में धार लग जाए। मोस्टली इनका ब्लेड जो है अपर वाला यानी ऊपर वाला ब्लेड खराब होता है, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा फ्रिक्शन रहता है। तो आप देख रहे हैं, इस तरह आप एम्प्टी पेपर या जीरो पेपर या रेतमाल को आगे पीछे करें। अगर ये नहीं करता तो आप उसको सिंपली पानी मिलाकर छोड़ दें तो भी आपकी मशीन ठीक है। क्योंकि ये मशीन बहुत ज़्यादा घिस चुके थे, इसकी ब्लेड, इसलिए मुझे इसे खोल कर करना पड़ा। अगर आपकी मशीन में कम फ्रैक्शन की वजह से कम हिस्से हैं तो आप सिंपली एम्प्ली पेपर को डालकर पॉलिश कर सकते हैं। ध्यान रखें, इसका जो लोअर वाला यानी कि पीछे वाला बड़ा वाला ब्लेड है उसको इक्वल यानी बराबर नाप कर नट को कस दें। पीछे पूरा दबाते हुए इसको अच्छी तरीके से टाइट कर लें। इसको टाइट कर लें।
कि ये नट अगर लूज होंगे तो भी आपके बाल ये ट्रिमर नहीं कटेगा। देन ये अब हो गया है। अब जनरली इन मशीनों में एक प्रॉब्लम आती है, वो है इन मशीनों में आवाज़ की, यानी वाइब्रेशन। कभी कभार आपने नोटिस किया हुआ इस मशीन में चलाते में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होती है, तो इसके लिए आप ये स्क्रू को हल्का सा एंटी क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी की उल्टी दिशा में और घड़ी की सीधी दिशा में घुमा कर देखिए। अगर आपकी आवाज़ ज़्यादा आ रही है तो घड़ी की उल्टी दिशा में इस नट को घुमा, और अब ये हम इसे चेक कर सकते हैं। तो यू कैन सी, आप लोग देख सकते हैं ये हमारा काम जी फाइनली ये बहुत ही बढ़िया तरीके से काम कर